अरे बाप रे, इतना बड़ा कैंडी बॉल, इसे खा के तो पेट भर जाएगा। अबे ओए छोटू, मुझे मत खा। अरे ये कैंडी बॉल तो बोलता भी है। तू भी कैंडी बॉल बन। तो ठीक है, मैं भी बनता हूँ पीले कलर की कैंडी बॉल। ये लो, बन गया मैं कैंडी बॉल। अबे मैडम आ गई। अरे वाह, ये तो कैंडी बॉल है, चलो इसे अभी खाता हूँ। अरे बाप रे, ये मैडम तो मुझे जिंदा चबा जाएगी, बचाओ। अब आया छोटू मजा। अरे बाप रे, ये मैडम तो अब मेरा बलून फुलाया और ये फट गया। बड़ा आया था कैंडी बॉल बनने। अरे यार, अब ये बलून नहीं फूल रहा। अब मैं चलती हूँ। अरे यार, ये मैडम मुझे कहाँ फेंक के चला गया। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना।